हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप फेसबुक से अर्निंग करना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। आज डिजिटल दुनिया में बहुत आदमी घर बैठे लाखों करोड़ों रुपया कमाते हैं। आप भी चाहे तो आपका फैमिली को, आपका माँ बाप को थोड़ा फिनंशियल फ्रीडम रखना चाहते हैं तो आप लोग यूट्यूब, फेसबुक इसमें थोड़ी सी मेहनत करके उसमें लाखों अर्निंग कर सकते हैं। इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, स्किप थोड़ी भी मत करना, नहीं तो समझ नहीं पाएंगे। पहले आपका एक एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन ज़रूर चाहिए, फिर उसके बाद आपको जीमेल लॉगिन करना है, उसमें जीमेल खोलना होगा। उसके बाद फेसबुक से ऐप डाउनलोड करके, गूगल से ऐप डाउनलोड करके फेसबुक, उसी में आपको जितना फ्रेंड्स फॉलोअर्स रहेगा, दोनों तरीके में फॉलोअर्स को पेज में कन्वर्ट कर सकते हैं और फॉलोअर्स में भी अर्निंग कर सकते हैं। इसके बाद आप लोग कैसे कीजिएगा हम थोड़ा बता देते हैं, आप लोग सुनिए। आपका एक नया पेज ओपन करके उसमें जिस फॉलोअर्स को कन्वर्ट करके आपका फेसबुक का जो क्राइटेरिया है उसको पूरा क्राइटेरिया कंप्लीट करना है। कंप्लीट करने के बाद उसमें मोनेटाइजेशन का एक रूल्स है, उसमें मोनेटाइजेशन हो जाएगा। इसके बाद उसमें एड्स आना चालू हो जाएगा। इस एड्स के बारे में पैसा आता है, उससे फेसबुक थोड़ा पैसा लेते हैं और पैसा कुछ 45% या 50%, 55